जहां इंडिया में हर साल कहीं ना कहीं किसी न किसी रीजन में बाढ़ आती है और करोड़ों रुपयों का नुकसान होता है, कई लोगों की जानें चली जाती हैं। वहीं जापान में एक बार 1992 में बाढ़ आई थी जिसमें 30,000 लोग बेघर हो गए थे, जिसके बाद जापान की गवर्नमेंट ने उसी साल $3 बिलियन लगाकर एक ऐसा फ्लड कंट्रोल सिस्टम बनाया था ना कि जिसमें जापान के टोक्यो शहर में जैसे ही पानी बढ़ने लगता है ना तो वहाँ के कुओं की मदद से वो पानी होता हुआ अंडरग्राउंड टैंक्स में चला जाता है और फिर उन टैंक्स में कलेक्टेड पानी को मोटर की मदद से नदियों में पंप कर दिया जाता है। इस फ्लड कंट्रोल सिस्टम में $3 बिलियन लगाए गए थे और काफ़ी ज़्यादा समय लगा था। क्या ऐसा कोई फ्लड कंट्रोल सिस्टम इंडिया में बन सकता है? कमेंट्स में ज़रूर बताएं।